हाँ भैया। हेलो। हेलो। नमस्ते नमस्ते भैया। बोलो। अरे इधर शाहपुर भौरा के बीच में फंस गया, वो नदी में बाढ़ आ गया। और वही सोच रहा हूँ वही कि उतर जाऊँ नदी में। नहीं ना, सुबह नहीं थी बोले, अभी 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 आए पर। फिर मैं वीडियो भेज रहा हूँ, मैं भैया भैया का मोबाइल में भेज रहा हूँ, मैं देख लेना। हाँ आता ना थोड़ी देर।